ਦੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਆਦਿਵਾਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਨੁਸੂਚਿਤ ਜਾਤੀ ਜਨਜਾਤੀ ਦਲਿਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਮੁੱਦਾ ਗਾ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ। ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਦਲਿਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤਿਆਚਾਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇਗੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਗਜਨਨੀ ਔਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਲਗਭਗ ਪਿਛਲੇ 9 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਨ ਕੀ ਬਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇਗੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ, ਬੱਚੇ, ਆਦਿਵਾਸੀ, ਦਲਿਤ, ਦੇਸ਼ ਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਤਾੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹਿੱਸਾ ਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਪੀੜਿਤ ਹਿੱਸਾ ਗਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਭੱਜ ਰਹੇ ਨੇਗੇ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਈ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਔਰ ਦੇਸ਼ ਸੜ ਰਿਹਾ ਗਾ, ਔਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਚੁੱਪ ਨੇਗੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਸੀ ਚੁੱਪ ਆ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਸਾਹਸੀ ਚੁੱਪ ਆ, ਇਹ ਗੱਲ ਦਰਸਾਉਂਦੀ ਆ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬੀਜੇਪੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਲਿਤ ਵਿਰੋਧੀ ਆ, ਉਹ ਆਦਿਵਾਸੀ ਵਿਰੋਧੀ ਆ, ਉਹ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਆ, ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਆ। ਆਪਾਂ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਕਿ ਔਰਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਜਗਜਨਨੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਪੀੜਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਕਿੰਨੀ ਦੁੱਖ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਇਹ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇੱਕ ਔਰਤ ਹੀ ਸਮਝ ਸਕਦੀ ਆ। 21ਵੀਂ ਸਦੀ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਗਾ, 21ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਅੱਜ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਕਾਰਨ, ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰਮਸਾਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਗਾ। ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਮਾਹੌਲ ਆ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਰਹੀ ਆ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਜਰਮਨ, ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅੱਜ ਭਾਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤਿਆਚਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭਾਰਤ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾੜਾ ਨਕਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਬੀਜੇਪੀ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ। ਜਦਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਨੇਗੇ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਚਾਹੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਈ ਵਾਰ ਜਿੰਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇੱਥੇ ਘਟਨਾਵਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ਿਆਂ 'ਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਈ ਵਾਰ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇਗੇ। ਦੇਸ਼ ਦੀ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿੰਨੇ ਐਡਜਰਨਮੈਂਟ ਮੋਸ਼ਨ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਤਰੀਕੇ ਨੇਗੇ ਉਹ ਅਪਣਾਉਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਬੀਜੇਪੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਚੁੱਪ ਆ ਗਈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਡਾ ਗੁਆਂਢੀ ਸੂਬਾ ਹਰਿਆਣਾ ਗਾ, ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਗਭਗ 70 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ ਔਰ 6 ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਅੱਜ ਬੀਜੇਪੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਡੁੱਬੀ ਬੈਠੀ ਆ। ਅੱਜ ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਿੰਸਾ ਰੋਕਣ ਦੇ ਲਈ ਨਾਕਾਮ ਆ, ਫੇਲ ਆ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ। ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਕਤਲੋ ਗਾਰਦ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਗਾ, ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਖੂਨ ਖਰਾਬੇ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਗਾ। ਲਾ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਮਾੜੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਸੂਬਿਆਂ 'ਚ ਬਣੀ ਹੋਈ ਆ। ਇੱਥੋਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਆਪਸੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਸਥਾਪਿਤ ਭਾਈਚਾਰਾ ਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋੜਨਾ ਗਾ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੂਲਿੰਗ ਸਟੇਟ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਮਨੀਪੁਰ ਦੀ,
मणिपुर के अंदर साडियां दो पैणा नूं, हालांकि एक उन्हां विच जिस नौजवान ने कारगिल के अंदर देश की लड़ाई लड़ी उन्हां दी धर्मपत्नी और दूसरी उन्हूं किस तरह निर्वस्त्र करके उन्हूं घुमाया गया, किड्डा गुंडा नाच बीजेपी ने मणिपुर के विच रचाया और लगातार हिंसा जारी आ लगातार घट गिणतियां नूं किवें हमले हो रहे नेगे, लगातार लोगों नूं लड़ाया जा रहा है, सो प्रधानमंत्री साहब चुप ने गे। सो सारिया इस तरह लगभग हुण तक पंजाब तो 70 नोटिस जिहड़े नेगे, 50 तो 70 नोटिस हर रोज़ देश की पार्लीमेंट के अंदर, लोग सभा के अंदर, राज सभा के अंदर अपोजिशन के मैंबर जिहड़े चुने हुए ने, लोगों ने चुन के भेजे नेगे, वो लगातार लाते ने, पर लेकिन कोई भी नोटिस जिहड़ा हैगा बीजेपी की सरकार नहीं लैंदी, प्रधानमंत्री साहब नहीं लैंदे। विरोधी धिर की चाहती आ, आपोजिशन की चाहती आ, आपोजिशन क्योंकि असी आम आदमी पार्टी आपोजिशन के अंदर आ, आम आदमी पार्टी की चाहती आ कि निज़म 167 के अधीन, निज़म 167 के अधीन देश की पार्लीमेंट के विच बहस होनी चाहिए आ, ताकि इन्हां तमाम मुद्दों के उत्ते जे मैं गल करा मणिपुर के उत्ते, हरियाणे के उत्ते होर बहुत मुद्दे ने, मैं आना उस तो बाद कि किस तरह देश के अंदर हमले हो रहे हैं, इन्हां मुद्दों पर आम आदमी पार्टी या दूजिया तमाम आदमी जिहड़ियां पार्टियां जिहड़ियां विरोधी धिर दीआं पार्टियां बहस चाहुंदियां ने, पर लेकिन बीजेपी चुप आ। सारिआं नूं पता गा कि किस तरह थोड़े दिन पहला मध्य प्रदेश के अंदर एक दल दहलाण वाली जिहड़ी खबर सामने आई, किस तरह एक आदिवासी व्यक्ति के सिर दे विच एक बीजेपी का गुंडा, किस तरह एक बीजेपी का आदमी किस तरह उसके सिर के उत्ते पेशाब करता गा। मैं समझना 21वीं सदी दे विच इस तो घिनौनी हरकत की हो सकती आ, ये क्यों हो रही आ, क्योंकि बीजेपी जिहड़ी आ उह घट गिणतियां नूं नफरत करती आ, बीजेपी जिहड़ी आ उह आदिवासियों नूं नफरत करती आ, बीजेपी जिहड़ी आ उह दलितां नूं नफरत करती आ, बीजेपी जिहड़ी आ उह औरतां नूं नफरत करती आ, बीजेपी जिहड़ी आ उह बच्चियां नूं नफरत करती आ। तां ही जिहड़ा हैगा देश दे प्रधानमंत्री साहब इन्ने लंबे अरसे तों उन्होंने चुप्पी जिहड़ी आ उह उतारी होई आ। इन्हां सारे राज्यां तों इत्थों स्पष्ट हुंदा गा कि जिथे जिथे भी बीजेपी की सरकार आ, जिन्हां सूबियां दे अंदर बीजेपी की सरकार आ, उत्थे लॉ एंड ऑर्डर की पोजिशन किन्नी माड़ी आ, उत्थे लॉ एंड ऑर्डर की पोजिशन मैं समझदा खत्म हो चुकी आ, कानून नां दी चीज़ है नहीं, कानून उन्हां सूबियां चों खत्म हो चुक्या। जे आपां मणिपुर की पहले मैं दोबारा उत्थे आउणा, मणिपुर की गल करिए, मणिपुर के 3 मई तो लगातार ये मसला चल रहा है, किस तरह लोगों के गरीब लोगों के घर साड़े जा रहे हैं, किस तरह औरतों को निर्वस्त्र किया जा रहा, किस तरह बलात्कार दियां अगजनी दियां घटनावां हो रही नेगियां, पर लेकिन प्रधानमंत्री साहब चुप ने गए। राहत कैंप जिहड़े लगे हुए नेगे मणिपुर के, राहत कैंप लगे हुए ने उत्थे, उन्हां दी हालत जिहड़ी आ उह मैं समझदा बहुत ही बद तो बद बदतर आ गई, उत्थे भी जिहड़ा हैगा शोषण लगातार जारी आ। स्कूल एजुकेशन के अदारे जिहड़े नेगे मणिपुर के अंदर वो लगातार बंद रहे, और मैं समझदा बच्चों की पढ़ाई का हाल सब तो बुरा हाल हो रहा, क्योंकि जेकर बच्चे साल या 2 साल पढ़ाई तो बिना रह गए तो वो किस तरह देश के दूजे सूबे के जिहड़ा है रलणगे। इंटरनेट सेवावां लगभग 3 महीनों तो लगातार बंद नेगियां। सो मेरा कहण का भाव आ बई ये जिहड़े घिनौने हरकत घिनौने कांड वो बीजेपी के सूबे च हो रहे नेगे। 100 मणिपुर के अंदर 100 उपर लोगों की मौत हो चुकी आ, और 300 तो बद जे ने वो लोग जो जख्मी नेगे, और FIR तक नहीं दर्ज हो रही। साड़ी मानयोग अपैक्स कोर्ट, साड़ी सुप्रीम कोर्ट को दखल देना पै रहा, वो भी किदे लई कि साड़ियां जिहड़ियां औरतां निर्वस्त्र करके जिहड़ियां कमाईयां नेगियां, वीडियो बना के वायरल कीती आ, उन्हां दे विच एक्शन लिया जाए। प्रधानमंत्री साहब फिर चुप ने गए। देश की सर्वोच्च अदालत नूं जिहड़ा हैगा आप एक्शन लेना पै रहा, पर लेकिन जिहड़ियां चुनी हुई सरकार आ, चाहे मणिपुर की सरकार आ, चाहे केंद्र की सरकार बीजेपी की सरकार आ, वो लगातार चुप आ। इस तरह मैं पहला कहा कि मध्य प्रदेश की घटना, और इस तो बिना उत्तर प्रदेश के अंदर लगातार जिहड़ा क्राइम आ वो लगातार बढ़ रहा है। हरियाणे के अंदर 6 मौतों का हो जाना, ये सारे वो अंकड़े नेगे जिथों स्पष्ट होंगे कि बीजेपी जिहड़ी आ
इलेक्शन 2024 आ चुके है वो नेड़े आके सूबे के अंदर वख-वख सूबे के अंदर एक जिहड़ा हैगा माहौल जिहड़ा डर का माहौल भय का माहौल और बर्बादी का माहौल लोगों को डरा धमकाउण का माहौल जिहड़ा वो पैदा किया जा रहा। सो आम आदमी पार्टी मंग करती है कि देश के प्रधानमंत्री साहब अपनी साजसी चुप तोड़न और देश की पार्लीमेंट के अंदर और देश की पार्लीमेंट तो बाहर आके बयान देन और बयान दे के मैं समझदा और ये जड़ी हिंसा जड़ी बीजेपी के रूल वाले स्टेटा च हो रही आ जिथे इतने बीजेपी के राज ने गे वो हिंसा को तुरंत बंद करवाउण और आम लोगों की खास करके मैं समझदा गा साडियां मामा भैणां दी साडियां बजुर्गों की साडे बच्चों की दलतों की आदिवासी लोगों की जी तुरंत उन्हां दी रक्षा कर। हाँ जी अमित शाह जी तो उ जाके मणिपुर के अंदर जिथे जाके पिकनिक मना के आए ने गे जे अमित शाह जी जाके उ एक्शन लेके आए होंगे तो मैं समझदा हिंसा रुक जाती तो देश के होम मिनिस्टर साहब उ जाके पिकनिक मना के आए ने गे जे उ कोई एक्शन लिया होंगे कोई काम किया होंगे तो मैं समझदा दोबारा उत्थे इस तरह की घटनावां ना वापर दियां। देखो बहुत सारे जिहड़े एक्ट ने उन्होंने तर्कसंगत बनाया जा रहा है कल्ला यह नहीं कि उहदी होर बहुत सारे जगह के उत्ते असीं खर्चे घटा रहे हैं पर लेकिन उहदे विच कई जगह पर साडे को रिपोर्ट सी कि बहुत सारे मैंबर लगे हुए हैं कि वो छे सत्त महीनों तो उन्होंने आके रिपोर्ट तक नहीं की सी आके अपनी किसी की शिकायत तक नहीं सुनी सी। बिल्कुल जिन्या भी चोणा जिहड़ियां साडियां मार्केट साडियां कमेटी दियां चोणा नगर पंचायतां दियां चोणा जां म्यूनसिपल कमेटी दियां चोणा जिहड़ियां पेंडिंग पईयां नेगियां बिल्कुल उन्हां दी तैयारी जिहड़ी आ उह डिपार्टमेंट ने कीती आ समें सिर होणगियां और पार्टी ने अगे विचार करना कि सिंबल ते लड़नियां ने जां नहीं इह पार्टी ने विचार करना कि पर लेकिन सरकार जिहड़ी आ उह चोणा कराउण लई पूरी तरह तैयार आ जी। दो दिन पहला गवर्नर साहब ने एक चिट्ठी है जी दोबारा फिर मुख्यमंत्री साहब ने लिखी है दोनों पास से चिट्ठियों का जरा आदान प्रदान चल रहा है। गवर्नर साहब कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री साहब ने नसीहत दी है कि तुम डॉक्टर बी आर साहब की अंबेडकर ली तो बाबा साहब की हरेक जगह लाई हुई है पर उन्होंने संविधान की पालना नहीं कर रहे। जिते मेरे साथी ने सवाल पूछा है कमीशन को लेकर थोड़ी सरकार ने एक आई एस अधिकारी है जो जनरल कैटागरी को बिलोंग करता है दूजा रह गया गवर्नर साहब का। मैं समझदा गवर्नर साहब नूं माण मर्यादा का ख्याल रखना चाहिए संविधान का ख्याल गवर्नर साहब नूं रखना चाहिए संविधान दी जो धाराओं के अनुसार जो संविधान के आर्टिकल के अनुसार जो शक्तियां गवर्नर साहब नूं वरतियां उन्होंने सही इस्तेमाल करना चाहिए ना कि उन्होंने बीजेपी की अखना देखना चाहिए बीजेपी की अखना नहीं देखना चाहिए। पंजाब के लोगों ने आम आदमी पार्टी की सरकार चुनिया पंजाब के लोगों ने सरदार भगवंत सिंह मान मानयोग मुख्यमंत्री साहब चुनिया और लखां लोगों ने अपने मत का प्रयोग करके चुनिया गा। सो गवर्नर साहब मैं समझदा इस तरह चिट्ठियां भेजने तो गुरेज करना चाहिए संविधान के मुताबक काम करना चाहिए और विधानसभा का सैशन भी संविधान के मुताबक होया सी और एक्ट भी जड़े ने गे संविधान के मुताबिक जो